मिजोरम में भारतीय रेल नेटवर्क का विस्तार हो रहा है और इस सिलसिले में तेजी से कार्य जारी है। इस सिलसिले में बैराबी और सैरंग के बीच नई रेल लाइन बिछाई जा रही है। इस रेलवे लाइन का निर्माण कार्य लगभग पूरा हो चुका है और जुलाई तक उसे पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है। इस परियोजना की लागत 8,000 करोड़ रुपए से ज्यादा है। इस ब्रॉड गेज रेलवे लाइन में कुल 4 रेलवे स्टेशन होंगे, हरतकी, कावपुई, मुआलखंग और सैरंग-शिमुई। इस मार्ग में 32 भूमिगत सुरंगें, 15 कट एंड कवर सुरंगें, 55 प्रमुख पुल और 89 छोटे पुल शामिल हैं। इस नई रेल लाइन का निर्माण मिजोरम में परिवहन को मजबूत करेगा और यात्रियों के लिए बेहतर और सुरक्षित यात्रा सुनिश्चित करेगा। साथ ही वह क्षेत्रीय विकास में भी महत्वपूर्ण योगदान देगा। इस पर क्या है आपकी राय, में कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।